छींकों से मुतल्लिक हैरान कुन हक़ाइक़, अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट स्नीजिंग। ये तो आप जानते ही होंगे कि छींकों से मुतल्लिक आगाही के लिए हर साल 2 फरवरी इंटरनेशनल स्नीज डे के तौर पर मनाया जाता है। आज के इस लेक्चर में मैं आपको छींकों से मुतल्लिक कुछ अमेजिंग हक़ाइक़ और तकलीफ़देह कैफ़ियत का मुजर्रब तरीन इलाज बताने जा रहा हूँ। मुझे ये तो मालूम है कि छींकते वक्त आप आंखें बंद कर लेते हैं, लेकिन क्या आप आंखें खोल कर भी छींक सकते हैं? अगर फितरी तौर पर ऐसा है तो यकीनन आप बेपनाह सलाहियतों के मालिक हैं, ताहम अज़ खुद ऐसी कोशिश दुरुस्त नहीं। कहा जाता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा छींकने वाला जानवर इग्वाना है। ये इस कदर क्यों छींकता है? क्या आप जानते हैं कि नींद की हालत में छींकें क्यों नहीं आ सकती? इन सवालों के जवाब जानने से कबल छींकों से मुतल्लिक कुछ तवहमात भी सुन लें, जो कि आपके लिए दिलचस्पी का बायस हो सकते हैं। छींक आने का मतलब कोई आपके बारे में बात कर रहा है। एक बार छींक आने का मतलब है कि कोई आपके बारे में कुछ अच्छा कह रहा है। जब आपको लगातार 2 बार छींकें आती हैं तो इसका मतलब है कि कोई आपके बारे में मनफी बातें कर रहा है, और लगातार 3 बार छींकें आने का मतलब है कि वो शख्स जो कि आपके बारे में बात कर रहा है वो आपसे प्यार करता है। कैट यानी बिल्ली की छींक अच्छी किस्मत समझी जाती है। अगर किसी दुल्हन को अपनी शादी के दिन बिल्ली की छींक सुनाई दे तो इसका मतलब है उसकी शादी देर पा और सेहतमंद रहेगी। नौज़ायदा बच्चे उस वक़्त तक परियों के जादू के ज़ेर असर रहते हैं जब तक वो पहली बार छींक ना ले लें। अगर आपको सोमवार के दिन छींक आती है तो ये खतरे से आगाही के लिए छींक आती है। मंगल के दिन छींक का मतलब अजनबी को किस करना यानी चूमना। बुध के दिन छींक लेटर यानी खत के लिए। जुमे रात को छींक का मतलब कुछ बेहतर होने वाला है। जुमा के दिन की छींक किसी गम की निशानदेही ख्याल की जाती है। हफ्ता को छींक का मतलब है कि अगले दिन आप अपने किसी प्यारे से मिलेंगे। इतवार के दिन छींकों का मतलब है कि आप पर सारा दिन शैतान का गलबा रहेगा। छींकों की तादाद के भी बहुत से मतलब लिए जाते हैं। दुख के लिए 1, खुशी के लिए 2, एक खत के लिए 3, एक लड़के के लिए 4, चांदी के लिए 5, सोने के लिए 6, 7 एक राज के लिए जो कभी नहीं बताया जाएगा। घर से निकलते वक्त छींक आना बदकिस्मती ख्याल की जाती है। किसी के साथ होने पर छींक आना खुशकिस्मती समझी जाती है। कपड़े पहनते वक्त छींक आना बदकिस्मती या बदनसीबी है। जब आप दिन के लिए कपड़े पहनते हों तो छींक आने का मतलब है कि बदकिस्मती बाकी दिन आपका पीछा करेगी। सुबह छींक आने का मतलब है कि कोई आपको याद करता है। दोपहर को छींक आने का मतलब है कि आपको जल्द ही कोई दावतनामा मौसूल होगा। रात को छींक आने का मतलब है कि आप जल्द ही अपने किसी फ्रेंड यानी दोस्त को देखेंगे। अगर किसी शख्स को
किसी के कहने के बाद छींक आए तो इसका मतलब है उस शख्स ने जो कहा वो सच कहा। इन तवहमात के बारे में मेरे सामीन क्या कहते हैं, कमेंट्स में ज़रूर लिखें। अब सुने छींकों से मुतालिक हैरान कुन कुछ हक़ाइक़ जिनसे इनकार मुमकिन ही नहीं, क्योंकि वो साबित शुदा हैं। आम तौर पर छींकें आने का कोई वक़्त नहीं होता, लेकिन हैरत है कि कुछ छींकें मुकर्रर वक़्त पर आती हैं, 1 मिनट आगे न पीछे, और इनका यकीनी इलाज भी मुमकिन है। सुबह ठीक टाइम 2 बजे छींकों का आना होम्योपैथिक दवा काली फास की अलामत है। इस दवा के इस्तेमाल से ये फौरी दुरुस्त हो जाती हैं। सुबह 5 बजे छींक की आदत होम्योपैथिक दवा निकोलम कार्बोनिकम की अलामत है और मौसर इलाज भी है। सुबह ठीक टाइम 6 बजे छींकें आती हों तो ऐसे फर्द के जिस्म को होम्योपैथिक दवा सीपिया की तलब होती है। सीपिया की चंद खुराकों के इस्तेमाल से ये छींकें बिल्कुल ख़त्म हो जाती हैं। कुछ लोग छींक को फौरी तौर पर रोकने के लिए नाक की नोक पर चुटकी या ज़ुबान के ज़रिए तालू पर दबाव डालने का बताते हैं। नाक के दोनों नथनों के नीचे 2 पॉइंट्स भी हैं जिन्हें दबाते रहने से वक्ती तौर पर छींकें आना बंद हो जाती हैं, लेकिन छींक को ज़बरदस्ती नहीं रोकना चाहिए। माहिरीन का कहना है कि ऐसा करने से छींक का ज़ोर फेफड़ों में हवा फंसाकर न सिर्फ फेफड़ों को तबाह कर सकता है बल्कि दिमाग की शरियानें भी फट सकती हैं। तहकीकात करने वालों का कहना है कि एक छींक आपकी नाक से 100 मील फी घंटा की रफ्तार से हवा बाहर ला रही होती है। एक छींक से 40,000 बूंदें निकल सकती हैं। छींक का स्प्रे रदास 5 फुट तक होता है। एक छींक हवा में 1 लाख जरासीम भेज सकती है। इसलिए आप कुछ अफराद के साथ बैठे हों तो छींकते वक्त नाक पर रुमाल वगैरह रख लें। आप जब सो रहे होते हैं तो छींकें नहीं आती, इसलिए कि छींक को मुतहर्रिक करने वाले असाब भी नींद में होते हैं। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता। बहुत कम लोगों को नींद की हालत में भी छींकें आ सकती हैं, बिल्कुल इस तरह कि नींद में हम बातें नहीं करते, लेकिन बहुत कम लोग नींद में भी बातें करते हैं। नींद में छींकें आने की सूरत में होम्योपैथिक दवाएं पल्साटिला और नाइट्रिक एसिड बहुत मुजर्रब हैं। छींकें आने के बहुत से फ़वाइद भी हैं, इसीलिए छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने का हुक्म है। आप छींकते हैं तो आप अच्छा महसूस करने वाला केमिकल खारिज करते हैं जिसे एंडोर्फिन्स कहा जाता है। आप छींकते हैं तो आप अच्छा महसूस करने वाला केमिकल खारिज करते हैं जिसे एंडोर्फिन्स कहा जाता है। छींक तब आती है जब कोई चीज़ आपकी नाक में दाखिल होती है या आपको किसी ऐसे मुहर्रिक का सामना होता है जो नाक की असाबी झिल्ली और दिमाग की छींक पैदा करने वाले मरकज़ में खलल अंदाज होता है। छींक के ज़रिए नाक, हलक, गला और सांस की नालियाँ नुकसानदेह अवामिल, बैक्टीरिया, वायरस और डस्ट वगैरह से साफ़ होने में मदद मिलती है और कुव्वत शामा यानी सूंघने की हिस्स बहाल रहती है। छींकें बीमारी नहीं हैं, बल्कि किसी दूसरी बीमारी की वजह से जिस्म में रुकावटें पैदा होने पर रद्द-ए-अमल के तौर पर आ रही होती हैं। इस ज़िमन में मैं एक वाक़या बयान करता चलूँ जो होम्योपैथिक मुआलजीन के लिए भी दिलचस्पी से खाली ना होगा।
عرصہ ہوا ایک 27 سالہ عورت اپنی والدہ کے ہمراہ میرے کلینک پر آئی۔ شادی ہوئے 9 سال کا طویل عرصہ بیت چکا تھا، لیکن وہ اولاد سے محروم تھی۔ عرصہ 1 سال سے بے اولادی کے طعنوں اور ناروا سلوک کی وجہ سے سسرال سے روٹھ کر والدین کے گھر بیٹھنے پر مجبور تھی۔ مریضہ نے اپنی داستان الم بیان کرتے ہوئے بتایا کہ حمل قرار نہ پانے کی وجہ یوٹرس میں فائبرائڈ ٹیومر ہے۔ 2 بار آپریشن بھی کروا چکی ہوں، لیکن اس کے بعد تیسری بار پھر فائبرس ٹیومر بن گیا۔ اب مجھے بتایا گیا ہے کہ آپریشن کے ذریعے پورا یوٹرس ہی نکالنا پڑے گا، بصورت دیگر پیچیدگیاں بڑھتی چلی جائیں گی۔ مریضہ کی تمام مجموعی علامات احتیاط سے قلم بند کی گئیں۔ ان علامات میں سے سب سے اہم علامات جس پر میں فوکس رہا وہ یہ تھیں۔ مریضہ کے ذہن میں غم، خوف اور غصے کے عناصر تو غالب ہی تھے، اور اکثر زکام کے ساتھ زوردار چھینکیں آتی تھیں۔ ان علامات پر مریضہ کو دوا جو دی گئی اس کا نام ہے نیٹرم میور۔ علاج کا دورانیہ 3 ماہ پر محیط رہا۔ آخری ماہ مریض کا شوہر اسے اپنے گھر لے گیا اور علاج بھی جاری رہا۔ اس دوران وہ حاملہ بھی ہو گئی۔ اب اس کے ہاں 2 بچے ہیں۔ اسے کبھی دوبارہ فائبرس ٹیومر نہیں ہوا۔ یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد آپ پر یہ واضح کرنا ہے کہ چھینکیں آنا مرض نہیں، بلکہ کسی مرض کی وجہ سے وہ رد عمل ہے جس سے مدافعتی نظام میں تحریک پیدا ہوتی ہے۔ پرانے وقتوں میں لوگ چھینکیں لانے کے لیے نسوار یا لخلخہ کا استعمال کرتے تھے۔ اب سبب دور کرنے کی بجائے چھینکیں دور کرنے کا علاج کیا جاتا ہے۔ حالانکہ سبب کے دور کرنے یا مرض کے علاج سے چھینکیں از خود بند ہو جاتی ہیں۔ چھینکوں کے اسباب کے لیے ہومیوپیتھ طریقہ علاج میں متعدد مجرب ادویات موجود ہیں، جن کی پہلی خوراک کے استعمال سے ہی سکون و آرام کی کیفیات پیدا ہو جاتی ہیں۔ لیکن علامات کا دوا سے مماثل ہونا ضروری ہے۔ میں یہاں چند ادویات کا آپ کے سامنے ذکر کروں گا۔ سرد خشک ہوا لگ جانے کی وجہ سے اگر زکام اور چھینکیں ہوں تو ایکونائٹ 30 کا استعمال کریں۔ ایسی حساس تکلیف میں ہیپر سلفر بھی مریض کو صحت یاب کر دیتی ہے۔ ایسے مریض کا کھلی ہوا میں ناک بند یا بہنے لگتا ہے۔ جب چھینکیں بہت زیادہ آتی ہوں تو ہومیوپیتھک دوا سائکلیمن کا استعمال شفا بخش ہوتا ہے۔ اگر چھینکوں کے ساتھ ناک سے جلندار رطوبتوں کا اخراج اور گرم ماحول میں آرام محسوس ہو تو آرسینک البم 30 فوری سکون بخش ہے۔ ایسی شدید قسم کی چھینکیں جو گرم کمرے میں آنے سے بڑھتی ہوں، ناک سے پتلا پانی نما خراش دار رطوبات کا اخراج، لیکن اس کے برعکس آنکھوں اور گلے سے اخراج پانے والا پانی خراش دار نہیں ہوتا۔ ایسی چھینکوں کے لیے سرخ پیاز سے بنائی جانے والی ہومیوپیتھک دوا ایلیم سیپا نہایت مجرب ہے۔ آخر میں یہی آپ سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ مفید ترین معلومات آپ تک پہنچتی رہیں۔